कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ी कर देती है जहां हर कोई साथ छोड़ देता है। दोस्त, रिश्तेदार और कभी कभी परिवार भी। वो वक्त जब सब कहते हैं अब तुझसे नहीं होगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उस वक्त टूटते नहीं बल्कि खुद को थाम लेते हैं। आज की कहानी ऐसे ही एक लड़के की है जिसने दुनिया से नहीं खुद से भरोसा किया। उसका नाम था आरव। आरव एक छोटे से कस्बे में रहता था। पिता रिक्शा चलाते थे, माँ घरों में काम करती थी। घर में पैसों की तंगी थी, पर आरव के पास एक सपना था। एक दिन मैं अपने परिवार को इस गरीबी से निकालूंगा। वो दिन रात पढ़ाई करता था, पर तभी किस्मत ने करवट ली। पिता बीमार पड़ गए और घर की सारी जिम्मेदारी उसके कंधों पर आ गई। कॉलेज की फीस भरनी थी, माँ की दवाई लानी थी और साथ देने वाला कोई नहीं था। आरव ने दोस्तों से मदद मांगी। किसी ने बहाना बनाया, किसी ने मुंह फेर लिया। रिश्तेदारों ने कहा हर किसी की मदद नहीं की जा सकती, और कॉलेज में कुछ लोग उसका मजाक उड़ाने लगे। अबे छोड़ दे ये सपने, तेरे जैसे लोग कहाँ कुछ कर पाते हैं। वो पल आरव को अंदर तक तोड़ गया। वो रात भर छत पर बैठा रोया। बारिश की बूंदें उसके आंसुओं से मिल गईं। लेकिन उसी पल उसने खुद से कहा, अगर सब चले गए तो क्या हुआ, मैं खुद अपने साथ हूं। अगले दिन से उसने हार नहीं, मेहनत चुनी। सुबह अखबार बांटता, दिन में कॉल सेंटर में काम करता और रात को पढ़ाई करता। थकान होती थी, पर उसके अंदर की आवाज कहती, आरव रुक मत, ये वक्त है, बीत जाएगा। 3 साल तक उसने यही किया। हर बार गिरा, फिर खुद उठ खड़ा हुआ, क्योंकि अब उसे किसी पर नहीं, सिर्फ खुद पर भरोसा था। 3 साल बाद आरव ने MBA पास किया और एक बड़ी कंपनी में नौकरी पाली। जब उसने पहली सैलरी से पिता के लिए दवाइयाँ और माँ के लिए साड़ी खरीदी, तो उसकी आंखों में वही चमक लौट आई जिसे दुनिया ने असंभव कहा था। वो बोला, पापा अब किसी सहारे की जरूरत नहीं, मैंने खुद को थाम लिया है। जिंदगी में जब सब साथ छोड़ दे तो दुखी मत होना, क्योंकि वही वक्त तुम्हें मजबूत बनाता है। याद रखना, जिस दिन तुम खुद के साथ खड़े हो गए, उस दिन दुनिया तुम्हारे पीछे खड़ी हो जाएगी। क्योंकि जीतने वाले वही हैं जो हार के बाद भी खुद को थाम लेते हैं। अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो इसे शेयर करें किसी ऐसे इंसान के साथ जो आज हार मानने की सोच रहा हो, क्योंकि शायद आपकी एक शेयर किसी की जिंदगी बदल दे।